Morning class 2. Say good morning, ma'am. How are you all? I hope you all are good. So take out your mathematics book. Very good. Open your book. Come to page number 22. Expanded form. Come to page number 22. Very good. Activity 11 is your होमवर्क इज योर होमवर्क. आपको क्या करना है, ये बुक में ही सॉल्व करनी है. किस में सॉल्व करनी है? बुक में. यू डोंट हैव टू सॉल्व इट इन योर नोटबुक. ओके, हम ये किस में सॉल्व करेंगे? बुक में सॉल्व करेंगे. वेरी नाइस. राइट डाउन HW होमवर्क ऑन द टॉप एंड डेट 05/07/21, विच मीन्स 5 July 2021. Now come to page number 23. Our today's topic is odd and even numbers. Today's topic is odd and even numbers. We have discussed it in the live class, what is the odd number and what is the even number. Odd numbers wo numbers hote hain जो 2 के टेबल से डिवाइड हो जाते हैं. किसके टेबल से डिवाइड हो जाते हैं? 2 के टेबल से डिवाइड हो जाते हैं, या फिर जिनके 2-2 के पेयर्स बन जाते हैं. एंड ऑड नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके पेयर्स नहीं बनते एंड जो 2 के टेबल से डिवाइड नहीं होते. एम आई क्लियर एवरीवन? लेट अस डिस्कस इट. अ पेयर हैज़ 2 ऑब्जेक्ट. किसी भी पेयर के कितने ऑब्जेक्ट होते हैं? 2. किसी भी पेयर में कितने ऑब्जेक्ट होते हैं? 2. लाइक अ पेयर ऑफ शू और अ पेयर ऑफ सॉक्स. वी हैव अ पेयर ऑफ शूज. वी हैव 2 शूज, वन लेफ्ट एंड वन राइट. सेम विद द सॉक्स, वन लेफ्ट एंड वन राइट. वी हैव 2 पेयर्स. वी हैव 2 ऑब्जेक्ट्स इन अ पेयर. लेट अस डिस्कस बाय द हेल्प ऑफ दिस एग्जाम्पल. लेट्स काउंट द बिस्किट्स. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We have 10 biscuits. We have to make the pair. हमें क्या बनाना है? अब पेयर बनाना है. हमने 2-2 के पेयर्स बनाए. 1 pair, 2 pair, 3 pair, 4 pair, 5 pair. How many pairs? 5 pairs. There is one more way check करने के लिए कि ये number even है या odd है. This is 10 biscuits. Now check कि 10 2 के टेबल से डिवाइड होता है या नहीं. रीड द टेबल ऑफ 2. 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 4s are 8, 2 5s are 10. यस, 10 किससे डिवाइड हो रहा है? 2 से डिवाइड हो रहा है. 2 5s are 10. द आंसर इज 10 एज वेल. सो ये नंबर कौन सा है? इवन. नाउ कम टू द ऑड वन. हाउ मेनी आइसक्रीम्स? 1, 2, 3, 4, 5 आइसक्रीम्स. अब हम पेयर्स बनाएंगे. पहले हम पेयर्स वाले एग्जाम्पल से सॉल्व करेंगे. 1 pair, 2 pair. 1 इज लेफ्ट. ये लेफ्ट हो गया ना. नाउ देयर आर 5 आइसक्रीम्स. 2 पेयर्स बने हैं एंड 1 लेफ्ट हो गया. विच मीन्स ये कौन सा नंबर है? ऑड नंबर. कौन सा नंबर है? ऑड नंबर. क्यों? क्योंकि इसके टोटल पेयर्स नहीं बन रहे हैं. सारे पेयर्स नहीं बन रहे हैं. सिमिलरली लेट्स चेक विद द हेल्प ऑफ टेबल ऑफ 2. दीज आर 5 आइसक्रीम. रीड द टेबल ऑफ 2 कि 2 के टेबल में 5 आता है या नहीं आता है. 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6. 5 आ रहा है? नहीं आ रहा है. सो दिस इज ऑड नंबर. ये कौन सा नंबर है? Odd number. Now come to activity 12. Now open your notebook. Take out your pencil, sketch colors and scale. Now first write down the date, which is 5 July 2021. Write down classwork. With the help of sketch color, write down the heading odd and even numbers. Heading
odd and even numbers. Now with the another sketch color, write down activity 12. Hurry up, write down. Now note down the question, pair the object and find whether they are even or odd in numbers. Write down. Then you have to draw the table. You have to section it into three parts. 1, 2, 3. Three parts mein divide karna hai, three sections mein. First mein heading likhenge object. Second mein heading likhenge number. And third mein heading likhenge even slash odd. Now note down the first one. Now we have to make the pairs. What is the meaning of this question is, the meaning of this question is, हमें क्या करना है, pairs बनाने. अभी हमने पढ़ा था pairs में कितने object होते हैं, 2. हम 2 के कैसे बनाएंगे, pairs बनाएंगे. And after that हम ये calculate करेंगे कि ये number even है या ये number odd है. Let's start with the first one. One pair, two pair, three pair, four pair, and this one is left. क्योंकि यहाँ पे एक और apple नहीं है. क्या नहीं है? One more apple नहीं है. Now first we have to count the apples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. How many? 9. So we have to write 9 here. Don't forget to write T-O on the top. Ones and tens. So 9 कौन सा number है? Even number है या odd number है? Tell me. 9 is odd number, क्योंकि pair नहीं बन रहा है. One left हो गया ना, one apple तो अकेला हो गया, तो ये क्या है, odd number. So write down odd. O double D, odd. Now come to your book. Next is bananas. Now we have to draw the bananas in our notebook. Draw the bananas. One, draw the bananas in your book, notebook. Now let's solve this one. First count the bananas. How many bananas? 1, 2, 3, 4, 5. How many? 5. Write down 5 here on the ones please. Now let's make the pair. One pair, two pair, and then again one banana is left. So ye kaun sa number hai, even number hai ya odd number hai? It is odd number. Write down odd. You have to solve this in your book also. Write down 5, and ye kaun sa number hai, odd number hai. Now we will solve it in the book. You have to do the same in your notebook. जैसे मैम ने सिखाया है वैसे ही आपको आगे का
किसमें सॉल्व करना है? नोटबुक में. वेरी गुड. नाउ लेट्स काउंट दी टॉफीज एंड मेक दी पेयर ऑफ देम. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. How many? 15. Write down 1, 5, 15 here. Now let's make the pair. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. कितने पेयर्स बने हैं? 7. एंड वन टॉफी इज लेफ्ट. अगेन वन लेफ्ट हो गया. तो ये कौन सा नंबर है? इवन नंबर है या ऑड? इट इज ऑड नंबर. राइट डाउन ऑड. ओ डबल डी ऑड. सिमिलरली नेक्स्ट इज बलून्स. काउंट दी बलून्स. 1, 2, 3. हाउ मेनी बलून्स? 3. नाउ मेक द पेयर. 1. कितने पेयर बने? 1. एंड 1 इज लेफ्ट. तो ये कौन सा नंबर है? दिस इज ऑल्सो ऑड नंबर. राइट डाउन ऑड. नाउ 5. क्वेश्चन नंबर 5. लेट्स काउंट द बर्ड्स. 1, 2, 3, 4, 5, 6. टोटल कितने बर्ड्स हैं? 6. राइट डाउन 6 हेयर. नाउ मेक द पेयर. 1, 2, 3. हाउ मेनी पेयर्स? 3. कोई बर्ड्स लेफ्ट है? नहीं. कोई भी बर्ड लेफ्ट नहीं बची है. तो ये कौन सा नंबर है? इवन नंबर है. राइट डाउन ई वी ई एन. इवन. यू हैव टू डू दिस इन योर नोटबुक एज वेल. सब अपनी नोटबुक में भी सेम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. नाउ कम टू एक्टिविटी नंबर 13, पेज नंबर 24. लुक एट द फॉलोइंग ग्रिड. 4, 7, 9, 10, 11, 12, 15, 18, 21, 23, 24, 29, 32, 36, 40, 43. Now question number A is, color the boxes with even numbers yellow. जितने भी even numbers हैं हम उन्हें किसमें कौन सा color करेंगे? Yellow. कौन सा color करना है आपको even numbers में? येलो कलर करना है. यू हैव टू डू दिस वन इन योर बुक. ऑल राइट. हम ये वाला क्वेश्चन बुक में ही सॉल्व करेंगे. 4 इवन नंबर है. ये 2 के टेबल से डिवाइड होता है. 2 वन्स आर 2, 2 टूज आर 4. सो ये क्या है? इवन नंबर. आप इसको क्या करोगे? इसमें येलो कलर करेंगे. नाउ नेक्स्ट 7. रीड द टेबल ऑफ 2. 2 के टेबल में 7 आता है. 2 वन्स आर 2, 2 टूज आर 4, 2 थ्रीज आर 6, 2 फोर्स आर 8. नहीं आता है तो हम इसमें कलर नहीं करेंगे. नाउ 9. रीड द टेबल ऑफ 2. 2 वन्स आर 2, 2 टूज आर 4, 2 थ्रीज आर 6, 2 फोर्स आर 8, 2 फाइव आर 10. 9 आता है? नहीं. हम 9 में कलर नहीं करेंगे. नाउ 10. 2 वन्स आर 2, 2 टूज आर 4, 2 थ्रीज आर 6, 2 फोर्स आर 8, 2 फाइव आर 10. तो के टेबल में 10 आता है? येस. तो हम इसमें कौन सा कलर करेंगे? येलो. नाउ 11. रीड द टेबल ऑफ 2. 2 वन्स आर 2, 2 टूज आर 4, 2 थ्रीज आर 6, 2 फोर्स आर 8, 2 फाइव आर 10, 2 सिक्स आर 12. 11 आता है? नहीं. 12 आ रहा है तो हम इसमें कलर नहीं करेंगे. नाउ नेक्स्ट इज 12. रीड द टेबल. 2 वन्स आर 2, 2 टूज आर 4, 2 थ्रीज आर 6, 2 फोर्स आर 8, 2 फाइव आर 10, 2 सिक्स आर 12. आ रहा है तो हम इसमें क्या करेंगे? येलो कलर करेंगे. वेरी गुड. नाउ नेक्स्ट इज 15.
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 आता है नहीं आता है तो हम इसमें कलर नहीं करेंगे। सिमिलरली आपको ये पूरा चार्ट सॉल्व करना है एंड इसमें कलर करना है। जो नंबर ऑड है उसमें क्या करना है, कलर नहीं करना है। जो इवन है उसमें क्या करना है, कलर करना है। नाउ बी पार्ट, कलर द बॉक्सेस विद ऑड नंबर्स ब्लू। और जितने भी ऑड नंबर्स हैं, लाइक 7 ऑड नंबर था तो हम 7 को क्या कलर करेंगे, ब्लू कलर करेंगे। कौन सा कलर करेंगे 7 में, ब्लू। नाउ सी पार्ट, द स्मॉलेस्ट इवन नंबर इज। इन सब में स्मॉलेस्ट इवन नंबर कौन सा है, टेल मी कौन सा है स्मॉलेस्ट इवन नंबर। द स्मॉलेस्ट इवन नंबर इज 4। द स्मॉलेस्ट इवन नंबर इज 4, राइट डाउन 4 है। नाउ लार्जेस्ट ऑड नंबर, लार्जेस्ट मतलब बड़ा, लार्जेस्ट का मतलब क्या होता है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा ऑड नंबर कौन सा है, टेल मी। 4 7 9 10 11 12 15 18 21 23 24 29 32 36 40 43 the number is 43, write down 43 है। very good, now take out your notebook, write down the heading activity 13। नेक्स्ट पेज में हम क्या करेंगे, एक्टिविटी 13 लिखेंगे, राइट डाउन। एक्टिविटी 13। नाउ राइट डाउन क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2, नोट डाउन क्वेश्चन नंबर 2। Tick whether the given numbers are odd or even. Write down the question. Write down the question and draw the table. सब ऐसे table बनाएंगे. Very good. Now हमें क्या करना है, टिक करना है कि ये number odd है या ये number even है. हम कैसे चेक करेंगे, पहले तो आप question note down करेंगे, TO2 लिखेंगे, ones and tens, and उसके according आर नंबर्स को नोट डाउन करेंगे। अंडरस्टैंड एवरीवन, वेरी गुड। नाउ ये टेबल के नंबर क्या है, बड़ा है, 72 नंबर बड़ा है ना, हम इतना लंबा 2 का टेबल नहीं भर सकते, है ना। सो देयर इज अ सिंपल मेथड, हम क्या करते हैं, वंस वाली प्लेस को देखते हैं। वंस वाली प्लेस को क्या करेंगे, चेक करेंगे। वंस प्लेस पे क्या है, 2। आपको ये चेक करना है जो 2 है, वंस प्लेस पे जो नंबर है वो 2 से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है। लाइक नंबर 2, 2 के टेबल में 2 जाता है, 2 1s are 2, यस डिवाइड हो रहा है, यस yes. अगर वो डिवाइड हो रहा है तो वो कौन सा नंबर है, इवन। तो हम किस पे टिक कर देंगे, इवन पे। नाउ नेक्स्ट सिमिलरली 5 4 54, हम कौन से डिजिट देखेंगे, वंस प्लेस वाली। ये कौन से है? क्या नंबर है, 4। वंस प्लेस पे कौन सा नंबर है, 4। 4 2 के टेबल से डिवाइड होता है, 2 का टेबल पढ़ेंगे, 2 1s are 2 2 2s are 4, डिवाइड होता है, यस 2 के टेबल में आता है, यस yes. तो ये कौन सा नंबर है, इवन, हम टिक कर देंगे। नेक्स्ट इज 6 3 63, हम कौन सा नंबर देखेंगे, 3। 3 2 के टेबल से डिवाइड होता है, 2 1s are 2 2 2s are 4, नो ये डिवाइड नहीं हो रहा है, तो ये कौन सा नंबर है, ऑड, हम किस पे टिक कर देंगे, ऑड पे। नेक्स्ट इज 3 5 35, हम कौन सा नंबर देखेंगे, वंस प्लेस वाला, 5। 5 2 के टेबल में डिवाइड होता है, चेक करते हैं, 5 1s are 2 1s are 2 2 2s are 4 2 3s are 6, डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो ये कौन सा नंबर है, ऑड नंबर है। नेक्स्ट इज 0। नेक्स्ट इज 0। अब हम 0 कैसे चेक करेंगे 2 के टेबल में,
हम क्या करेंगे, टू कैसे चेक करते हैं, जीरो कैसे चेक करते हैं टू के टेबल में? हम पढ़ेंगे टू का टेबल, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन. टू फाइव ज़ा क्या होता है? टेन. टेन में लास्ट में वंस में कौन सी प्रेजेंट है? ज़ीरो. इट मीन्स ये कौन सा नंबर है? इवन नंबर है. ज़ीरो आ रहा है ना वंस प्लेस पे, दिस इज इवन नंबर. नाउ नेक्स्ट इज 4141. 1 2 के टेबल से डिवाइड होता है, 2 1 जा 2, नो आ रहा है? नहीं आ रहा है, 2 1 जा 2 होता है. सो ये कौन सा नंबर है? ऑड नंबर है. नेक्स्ट इज 12. रीड द टेबल ऑफ 2, 2 1 जा 2. अगर हम वंस प्लेस को चेक करेंगे तो 2 1 जा 2 होता है, तो भी ये इवन है. अगर हम पूरा टेप 12 नंबर लेंगे, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 ज़ा 6, 2 4 ज़ा 8, 2 5 ज़ा 10, 2 6 ज़ा 12, 2 6 ज़ा 12. तो ये 12 भी जा रहा है. एंड अगर हम वंस डिजिट देखेंगे 2, तो वो भी 2 से डिवाइड हो रही है. तो ये कौन सा नंबर है? इवन नंबर है. हम इवन पे टिक कर देंगे. नेक्स्ट इज 2626. तो हम कौन सा डिजिट देखेंगे? वंस वाली. 6 2 के टेबल से डिवाइड होता है, येस और नो? रीड करते हैं, 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 2 3 ज़ा 6, हो रहा है येस. तो ये कौन सा नंबर है? इवन नंबर है. सिमिलरली ये चीज़ हम अपने बुक में भी सॉल्व करेंगे. ओके चिल्ड्रेन, आपको बुक में भी करनी है. सो क्लास, दिस इज़ ऑल डन फॉर टुडे. आज हमने क्या पढ़ा? ऑड एंड इवन नंबर्स. ऑड नंबर्स कौन से होते हैं? जो 2 के टेबल से डिवाइड नहीं होते हैं, 2 के टेबल से डिवाइड नहीं होते हैं. एंड इवन नंबर्स क्या होते हैं? इवन नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जो 2 के टेबल से डिवाइड हो जाते हैं. और अगर हमारा नंबर बड़ा होता है तो हम कौन से डिजिट देखते हैं? वंस वाली. कि वंस वाली 2 के टेबल से डिवाइड हो रही है, अगर हो जाती है तो वो इवन नंबर है, अगर नहीं होती तो वो ऑड नंबर है. इफ़ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन आस्क मी थ्रू व्हाट्सएप. ओके एवरीवन, और इन द लाइव सेशन. सो एवरीवन, दिस इज ऑल डन फॉर टुडे. टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, स्टे हेल्दी, स्टे सेफ एंड स्टे एट होम.